अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर हैं, जहाँ पे एमिरेट्स 380 का तैयारा पहली दफ़ा पाकिस्तान में लैंड हुआ है। और एमिरेट्स ने हिस्ट्री मार्क किए पाकिस्तान में किसी भी एयरपोर्ट पर एयरबस 380 का प्लेन लैंड हुआ है इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर। अभी से कुछ देर पहले ये लैंडिंग हुई है और हमें ये इन्होंने अलाउ किया है कि हम प्लेन का टूर लें, और कुछ हमारे साथ मीडिया के दोस्त हैं जो कि टूर ले रहे होंगे। आपको बताते चलूँ, ये एमिरेट्स के पास कोई 100 के लगभग 101 एग्जैक्टली एयरबस 380s हैं, और उनके 3 वेरिएंट्स हैं। इफ़ वी टॉक अबाउट द सीट कन्फिग्रेशन, मिसाल के तौर पर ये वाला जो प्लेन है, इसमें 2 क्लास कन्फिग्रेशन है। लोअर डेक पे सारे के सारे इकॉनमी सीट्स हैं, देन अपर डेक पर फ्रंट पे इकॉनमी है और बैक पे बिज़नेस क्लास सीट्स हैं। इफ़ यू आर वॉन्डरिंग कि बैक पे बिज़नेस क्लास सीट्स क्यों हैं, क्योंकि यूजुअली देखा गया है कि बिज़नेस क्लास सीट्स आगे होती हैं। तो बैक पे इसलिए क्योंकि इनका जो लाउंज है एंड द बार सर्विस्ड बार दैट इज़ एट द बैक ऑफ द प्लेन। सो वो इसलिए कि बिज़नेस क्लास के अगर पैसेंजर्स हैं, इफ़ दे वांट टू सिट एंड यू नो दे वांट टू रोम अराउंड एंड यूज़ द बार, तो दे कैन डू इट कन्वीनियंटली। इस जहाज़ में जो देखा जाए तो 550 इकॉनमी के पैसेंजर्स हैं जो कि ट्रैवल किया होगा आज, और 58 बिज़नेस क्लास सीट्स हैं जो कि अपर डेक पर हैं। तो अपर डेक पर जो इकॉनमी सीट्स हैं वो आगे हैं। वो एक मसला ये भी होता है बाज़ औक़ात, जो कि इस एयरपोर्ट पर भी हुआ है कि हेलो मसला ये है कि बिज़नेस के जो पैसेंजर्स हैं, दे हैव टू वेट अंटिल द इकॉनमी सीट्स आर यू नो दे गेट फ्री, एंड वो जो ऑफलोड हो जाते हैं पैसेंजर्स, उसके बाद बिज़नेस क्लास के पैसेंजर्स को एग्ज़िट करना पड़ता है। लेकिन कुछ एयरपोर्ट्स पर इस चीज़ को दे हैव फिक्स्ड दिस थ्रू you know a separate bridge. So at some airports they have fixed this through a separate jet bridge that is connected to the business class, or business class ko directly they can you know take an exit even without worrying about the economy class, जो कि फ्री होने में थोड़ा टाइम भी ले सकती है। इसके अलावा आज की सेरेमनी की ख़ास बात ये थी कि एमिरेट्स के दो पायलट्स इजाज़ुल हक और गनी साहब, जिन्होंने एमिरेट्स का पहला प्लेन जो मेडन फ़्लाइट थी एमिरेट्स की कराची से दुबई के लिए 25 अक्टूबर 1985, तो वो उन पाकिस्तानी पायलट्स ने फ़्लाई किया था, वो भी आज दुबई से उन्होंने फ़्लाई इन किया है टू दिस मेडन फ़्लाइट ऑफ एयरबस 380। इसके अलावा एमिरेट्स के ऑफिशियल्स भी यहाँ पे आए हुए थे, और पाकिस्तान में भी पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज़ और ऑल्सो पार्ट ऑफ दिस मेडन फ़्लाइट। देयर आर कन्फ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स। कुछ लोग कह रहे हैं कि जी एक ऑनगोइंग फीचर होएगा, एटलीस्ट 4 डेली फ़्लाइट्स होंगी, बट वी आर ऑल्सो हेयरिंग कि ये वन ऑफ चीज़ है। तो इसका मतलब ये है कि A380 अब इसके बाद रेगुलरली नहीं आएगा अंटिल एमिरेट्स डिसाइड्स टू मेक इट अ रेगुलर फीचर, और रेगुलर फ़्लाइट्स होंगी। सो वी डोंट नो एज ऑफ येट, बट विल हैव मोर डिटेल्स इन कमिंग डेज। ओके, अभी हम जेट ब्रिज पे एंड वी आर गेटिंग इनटू द प्लेन नाउ। एमिरेट्स ने अरेंज किया है एक मीडिया टूर A380 का फॉर सेलेक्ट जर्नलिस्ट एंड ब्लॉगर्स। सो 2 ब्रिजेस लगे हैं, वन लीड्स टू द इकॉनमिक क्लास और द लोअर डेक, एंड अनदर वन इज़ वो जो बिल्कुल सामने, अकरम अगर आप दिखा सकें सामने वाला जो ब्रिज है, ये बिज़नेस क्लास की तरफ आपको लेके जाता है। So we are inside the plane. Hello. Hi, welcome. How long can we stay here? Are we staying here? How long can today? we stay? Yeah. Oh, you're just going to walk through. You'll be able to see. It takes about 12 minutes. 12 to see minutes? the inside. Okay, great. So ये इकॉनमी क्लास है और लोअर डेक पे हैं, और ये 3-4-3 की कन्फिग्रेशन है। जो नीचे जो है पूरे का पूरा जो डेक है दैट इज़ फॉर इकॉनमी। ये फ्रंट साइड है, अगर हम आगे जा सकें। चलो ओके, थोड़ा तेज़ चलना पड़ेगा हमें, ताकि बिकॉज हमारे पास टोटल 12 मिनट है,
उन्होंने हमें अलाउ किया कि आप प्लेन में रह सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम फरह, कैन वी गो अपस्टेयर्स? ओके, सो हम जाएंगे अपर डेक में। इसमें मिक्स्ड कॉन्फ़िगरेशन मीनिंग दैट आगे इकोनॉमी क्लास है। Nice. So you're taking. Hello, welcome on board. Hello. How are you guys? I'm good, thank you. How are Great you? to see you. Thank No, you. Very well. Thank you very much. Okay, so we have economy class here as well in the front, and then business पे बैक साइड में business class है। चलते हैं जी, पर business देखते हैं क्या है। यहाँ पे 242 की configuration है, upper deck में है हम अभी। Hello. How are you? How are you? Fine. Thanks. So मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, ये डिस्प्ले किया है इन्होंने। इस जहाज़ में टोटल 615 पैसेंजर्स ट्रैवल कर सकते हैं, जिसमें 550 के लगभग इकॉनमी सीट्स हैं और 58 बिज़नेस सीट्स हैं। हम अब बिज़नेस क्लास में आ चुके हैं। ओके फ्रेडी, अकरम एक सेकेंड होल्ड करो। कैन यू प्लीज़ कम बैक? फ्रेडी, यू वांट टू? सो इफ़ यू लुक एट द बिज़नेस क्लास, यहाँ पे रिक्लाइन है आपको, साथ एक डेडिकेटेड स्क्रीन्स हैं, देन देयर इज़ अ मिनी बार एंड सॉकेट्स हैं फॉर USB, a couple of them and more. यहाँ पे 1-to-1 की कन्फिग्रेशन है फॉर द बिज़नेस क्लास। आपको मैं बताता चलूँ, ये वाली जो 2 क्लास कन्फिग्रेशन है ये एमिरेट्स की और जो रूट्स हैं बैंकॉक, कुआलालंपुर और जो कंपैरेटिवली हाई डिमांड के जो रूट्स हैं वहाँ पे ये कन्फिग्रेशन उन रूट्स के लिए लोग यूज़ करते हैं। इसके अलावा 2 और वेरिएंट्स हैं A380 के। एक जो है उसमें फ़र्स्ट क्लास है। हेलो, so we have some more business class seats on the rear of the jet here. आएँ जी, यहाँ पे देखते हैं कि how does it feel like. So ये फ्लैट बेड, नो इट इज़ नॉट फ्लैट बेड, इज़ जस्ट रिक्लाइनर है और आई थिंक दिस इज़ 21 इंच स्क्रीन। ये इसमें आपका आइस सिस्टम जो एमिरेट्स का इन फ्लाइट एंटरटेनमेंट सिस्टम है वो है। बाकी इट्स प्रीटी लाइक यू नो स्टैंडर्ड बिजनेस क्लास सीट जो कि हैं। Though this seems like quite a comfortable business class seat, but you know definitely cannot match the class and the comfort of first class, जो कि इस वाले 380 पे नहीं है। But nevertheless, it's an amazing experience that one can have. और it's a good one. I'm not sure if this flight is equipped with 3 Wi-Fi or not because हमें पता नहीं है, we were not in the flight. But ये हमें पता है कि एमिरेट्स के फ्लीट में वाईफाई एनेबल होता है। इस्लामाबाद रूट के लिए है या नहीं ये मुझे नहीं पता। Can we just show the bar for once? Yes, please. Thank you. 2 minutes. 2 minutes are good. Thank you. So we are at the back of the A380 now. It is hello. It's a service bar here. Well, lots of drinks. Okay, for those who drink. And then at the back. So business class customers can come and sit here, use the bar.
So we are getting to the front of the plane now. यहाँ पे सर्विस बैग है. आगे चलते हैं हम. अच्छा, ये हम जहन में रखें कि कुछ एयरपोर्ट्स पर ऐसी फैसिलिटी होती है कि जो ब्रिज है वो थोड़ा सा टूवर्ड द बिज़नेस क्लास वो अटैच होता है, जो मिड में जो आपके डोर्स होते हैं. लेकिन इस्लामाबाद में ऐसा नहीं हुआ. सो बिज़नेस क्लास पीछे थी और इकॉनमी क्लास आगे है, जिसका मतलब ये है कि बिज़नेस क्लास के पैसेंजर्स को वेट करना पड़ा until the economy class is done. So this was it probably, guys. Emirates has marked its inaugural flight, जो कि इस्लामाबाद में लैंड हो चुकी है. अब से लगभग 1.25 घंटे बाद इसने टेक ऑफ करना है, और यहाँ से ये जो पैसेंजर्स हैं उनको लेके जाएगी दुबई के लिए. For now, this is what we had, and we'll bring you more details about Emirates and the aviations in Pakistan. Thank you very much.